हेलो ममास एंड डैडास, वेलकम बैक टू हेल्दी स्टोरीज। छोटे बेबीज़ को वायरल इन्फेक्शन जल्दी से हो जाता है क्योंकि उनकी इम्यून सिस्टम अभी पूरी तरह से डेवलप्ड नहीं हुई होती है। यहाँ हम कुछ होम रेमेडीज़ की बात करेंगे जो हम घर पर ट्राई कर सकते हैं। हमें होम रेमेडीज़ के साथ साथ डॉक्टर को कंसल्ट करके दवाई लेनी भी उतनी ही ज़रूरी है। हल्दी सेहत के रस के लिए हम सबसे पहले एक बड़ा टुकड़ा हल्दी का लेंगे। उसे पानी से अच्छे से धोकर उसका छिलका निकाल लेंगे। अब उसे हम ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लेंगे। अब सारी हल्दी को छलनी में डालकर उसका सारा रस निकाल लेंगे। अब हम उसमें 1 चम्मच शहद डालकर उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस हल्दी शहद के रस को बच्चों को पिलाने से बच्चों को सर्दी में काफ़ी राहत मिलेगी। ये रेमेडी 7 महीने से बड़े बच्चों के लिए है। दूसरा हम जो ट्राई कर सकते हैं वो है यूकेलिप्टस ऑयल। उसे हम नीलगिरी का तेल भी कहते हैं। जब हमारा बच्चा सो जाता है तब हमें उसके आसपास यूकेलिप्टस ऑयल लगा कर रख देना है। इसकी खुशबू से बच्चों की बंद नाक खुल जाती है और बच्चों को सांस लेने में आसानी रहती है। यूकेलिप्टस ऑयल बच्चों की बॉडी को ना लगे उसका हमें ध्यान रखना है। ये रेमेडी 2 महीने से बड़े बच्चों के लिए है। तीसरा है नेसोक्लियर ड्रॉप्स। नेसोक्लियर की एक ड्रॉप हम बेबी की नाक में डाल सकते हैं। इससे बच्चों का बंद नाक खुल जाता है और बच्चों को ब्रीदिंग में आसानी रहती है। तो ये कुछ टिप्स थी जो हमें डॉक्टर की दवाई के साथ साथ बच्चों के लिए घर पर ट्राई करनी चाहिए। ऐसे दूसरे वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Please like, share and subscribe.